everyone. I am nursing officer. ठीक है, I did specialization in critical care nursing, and today I'm going to discuss about the normal house. It's very simple trick to remember the normal house. ठीक है, how you can remember this? Today I will tell you in this. Okay, आपने ये वीडियो भी देखनी है। आई होप कि आपकी जितनी मेमोरीज होंगी और आपको बहुत ही बेसिक है, आप लोगों को अभी याद हो जाएंगे। हार्ट साउंड्स की लोकेशंस आपको याद हो जाएंगे, हार्ट साउंड जो है ना आपको याद हो जाएगी। ठीक है, अच्छा, इसमें हम डिस्कस करेंगे नॉर्मल हार्ट साउंड्स के बारे में, एबनॉर्मल हार्ट के बारे में। ठीक है, अच्छा, आपने क्या करना है कि जल्दी में कर देना है, लाइक करना है, और एंड पे लाजमी आपने कमेंट करना है कि आप समझ आई है। और अगर आपको और भी गाइडेंस चाहिए रिगार्डिंग कार्डिक नोट्स और अनदर नोट्स क्रिटिकल केयर नर्सिंग, तो आप जो है वो कमेंट में मुझे बता सकते हैं। ठीक है, तो इसको जो ट्रिक है याद रखने की वो ये है, ऑल पीपल इंजॉय टाइम मैगजीन। सही है, ये एक मेमोरी ट्रिक है, इसे हमने याद रखना है। सबसे पहले ए से हमने याद रखना है एओर्टिक साउंड। ठीक है, पी फॉर पल्मोनरी साउंड, ई से रब साउंड। इसमें जो आ जाती है S1 S2 आ जाती है। ठीक है, S1 जो होती है लब, NS2 जो है डब साउंड, लब डब लब डब। ठीक है, अच्छा, टी फॉर ट्राइकस्पिड साउंड और एम फॉर मैगजीन, मतलब एम से याद रखना है मेट्रल साउंड। अच्छा, आई होप आप लोगों को वेल्व तो पता होंगे, जो हार्ट वेल्व्स होते हैं वो कितने होते हैं, ये 4 होते हैं हार्ट वेल्व्स ना। एयोर्टिक वाल्व होता है पल्मोनरी। ठीक है, एयोर्टिक पल्मोनरी को हम सेमी ल्यूनर वाल्व्स भी कहते हैं। ट्राइकस्पिड जो माइट्रल वाल्व्स होते हैं इनको एट्रियोवेंट्रिकुलर वाल्व्स भी कहते हैं। अच्छा, मैं जो है ना इसकी बेसिक नोट में उस पर भी एक वीडियो बनाऊंगी, लेकिन फ़िलहाल जो है हम हार्ट साउंड्स डिस्कस कर रहे हैं। तो यहाँ पे कितनी साउंड्स हैं, 5 साउंड्स हैं। ठीक है, तो इसको आपने ऐसे याद करना, ऑल पीपल एंजॉय टाइम एक्सिन। ठीक है, क्या होगी, एओर्टिक होगी, पल्मोनरी होगी, एरेप साउंड होगी, ट्राइकस्पिड एंड माइट्रल होगी। अच्छा, अब हम देख लेते हैं कि ये जो साउंड है, ठीक है, ये कहाँ कहाँ पे जो है वो लोकेशन, मतलब इसकी क्या लोकेशन है, कहाँ पे हमें ये साउंड है वो हियर होगी। इसमें देख लेते हैं, ये हम मैंने जो है ये हमारा जो है कैविटी बनाई, थोड़ी सी कैविटी बनाई है मैंने। दिस इज़ कॉल्ड स्टर्नम। ये जो है ये दीज आर क्लेविकल्स। अच्छा, अब मैंने जो ये बनाई है दीज आर द रिब्स। सही है, जो हमारी 12 रिब्स होती हैं, उसमें एज यू नो वेरी वेल के 2 रिब्स के दरम्यान में जो स्पेस होती है उसको क्या कहते हैं, इंटरकोस्टल स्पेस। ठीक है, तो जो हमारी एओर्टिक साउंड है, ठीक है, एज यू कैन सी मैंने ए जो है ना वो उसका जस्ट अल्फ़ाबेट जो है ना वो मेंशन किया हुआ। जो एओर्टिक साउंड है ये कहाँ पे होगी, दिस इज़ द लेफ़्ट साइड एंड दिस इज़ द सॉरी दिस इज़ द राइट साइड एंड दिस इज़ लेफ़्ट साइड। जो हमारी सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस है, ठीक है, हियर एट द राइट साइड सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस में जो है हमें एओर्टिक साउंड जो है वो हियर होगी। अच्छा, अब आप ये देख लें कि जो हमारी मतलब जितने भी साउंड्स है ना ये साइड लेफ्ट साइड पे हैं, ओनली वन साउंड दैट इज़ एओर्टिक साउंड जो है ना वो हमें राइट साइड सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस में जो है ना वो फेल्ट होती है। ठीक है, सुनाई देती है। अच्छा, अब जो पल्मोनरी साउंड है ये एग्जैक्टली उसके साथ ही एट द लेफ्ट साइड पे सेकेंड इंटरकोस्टल स्पेस में, रेप साउंड जो है वो थर्ड इंटरकोस्टल स्पेस में लेफ्ट साइड पे। और जो ट्राइकस्पिड वाल्व है ये कहाँ पे, सॉरी ट्राइकस्पिड जो साउंड है ये फोर्थ इंटरकोस्टल स्पेस में। माइट्रल जो होती है ये यहाँ पे देखें, ये क्या है, क्लेविकल है, मिड यहाँ पे इस तरीके से। ये जो माइट्रल साउंड है ये फिफ्थ इंटरकोस्टल स्पेस में सुनाई देगी। तो ये थी इसकी लुक। अब हम आ जाते हैं एबनॉर्मल हार्ट साउंड्स की तरफ आ जाते हैं। अच्छा, अब जो एबनॉर्मल साउंड्स होती हैं इनको हम मरमर कहते हैं। ठीक है, तो ये 2 टाइप्स की होती हैं। रेगुलर साउंड्स होते हैं जिसको ब्रूट साउंड भी कहते हैं, एंड ब्लोइंग या मूविंग साउंड। अच्छा, अब जो इसकी फर्स्ट टाइप है डेट इज़ वेस्कुलर। वेस्कुलर जो इसके नाम से ही ज़ाहिर है, ठीक है, वेस्कुलर मीन्स वेसल्स। तो ये ऐसी साउंड ये तब सुनाई हमें देती हैं, ये मरमर जो या साउंड एबनॉर्मल साउंड हमें तब सुनाई देती है, faulty the broad sound present when turbulent or faulty blood flows through the artery। ठीक है, ट्रेवल्स कहता है मतलब कि जब आर्टरी में से या वेसल में से जब फॉल्टी ब्लड फ्लो करेगा
तो जब हमें जो साउंड जो सुनाई देगी दैट इज़ कॉल्ड ब्रूड साउंड या वेस्कुलर साउंड भी इसको कहते हैं। अक्सर ये एमसीक्यूज़ में जो है ना वो ब्रूड साउंड के बारे में पूछा जाता है। तो वो ब्रूड साउंड जो होती है ना ये वेस्कुलर साउंड होती है और ये हाँ मतलब ये मरमरी ही होता है। तो ये कब सुनाई देती है कि जब फॉल्टी ब्लड जो है ना वो फ्लो करेगा आर्टरी में से, जो इंडिकेट कर रहा होता है पार्शियल ब्लॉकेज को, ठीक है, हाँ आर्टरी को जो है वो शो कर रहा है। ठीक है, कंप्लीट ब्लॉकेज तो मतलब ये जो है ना पार्शियल ब्लॉकेज में और जो में उसके साथ हम आ जाते हैं बैंग और साउंड। तो वूशिंग साउंड आती है ना, अच्छा आप दो ही मतलब वो साउंड्स पे, एक तो इसके जो वाल्व में से जब फ्लो करता है, ठीक है, अगर जो ब्लोइंग या वूशिंग साउंड होगी ये कब सुनाई देगी, व्हेन टर्बुलेंट ब्लड फ्लोज थ्रू द वाल्व्स ऑफ हार्ट। टर्बुलेंट का मतलब होता है फॉल्टी, ठीक है, और वाल्व्स ऑफ हार्ट, जब वाल्व्स में से हार्ट के जो वाल्व्स हैं उसमें से जब फॉल्टी ब्लड फ्लो करेगा देन कौन सी जो हमें साउंड है वो कौन सी सुनाई देगी, वोशिंग साउंड। अब ठीक है, वेल्व्स जो होते हैं इसमें स्टेनोसिस, रिगर्जिटेशन, इस तरीके से ये जो है ना ये इसकी एबनॉर्मेलिटीज़ हो सकती हैं वेल्व्स की, ठीक है। तो अगर इस तरह के वेल्व्स होंगे तो उसमें से जो साउंड प्रोड्यूस होगी डेट इज़ कॉल्ड ब्लोइंग और वोशिंग साउंड। तो ये थी ऐसी वीडियो जो कि हार्ट साउंड्स पे थी, ठीक है, नॉर्मल हार्ट साउंड एंड एबनॉर्मल हार्ट साउंड। आप लोगों को ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको पसंद आई तो प्लीज़ आप शेयर कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा और और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। मैं आपके लिए ऐसे ही छोटी-छोटी वीडियोस बनाऊँगी ताकि जो हमारे बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं, ठीक है? ये जो हैं बहुत ही बेसिक कॉन्सेप्ट्स हैं, जब हम लोग हेल्थ असेसमेंट पढ़ रहे होते हैं, ठीक है? और फिर एमसीक्यूज़ में भी मुश्किल होती हैं, तो इस तरह की जो बेसिक और छोटी शॉर्ट्स सी वीडियो जो होती हैं ये हेल्पफुल होती हैं हमें एग्ज़ाम जो है वो क्रैक करने में, ठीक है? थैंक यू सो मच।